साथियों, मैं डॉक्टर नवल किशोर प्रसाद आपको मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपको बलगम खांसी के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसमें होम्योपैथी बहुत अच्छा दवा काम करता है। जैसे बड़ा हो या बच्चा हो, जब खांसी होता है तो गला में गड़गड़ की आवाज़ होता है, म्यूकस भर जाता है, ब्रोंकाइटिस है, और निमोनिया, बच्चों को निमोनिया जैसे पसली फेंकना, कहता है कि काफ़ी पसली फेंक रहा है, उससे कुछ बुखार भी आ जाता है उसके लेकर। तो इसके लिए मैं होम्योपैथी में बहुत अच्छी सी दवा का चुनाव किया हूँ। इसे देने से बहुत फ़ायदा हुआ है और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। तो नंबर 1, ब्रोनिया जैसे नया केस हो या पुराना, सब में काम करता है। जैसे बच्चे को निमोनिया जब हो जाता है, पसली फेंकता है, सीना में दर्द आ जाता है, वैसी हालत में ग्लोबुल्स में बना करके बच्चे को दीजिएगा। यह होम्योपैथी दुकान में आपको ग्लोबुल्स और शीशी मिल जाएगा, आप ले लीजिएगा। उसमें ग्लोबुल डाल करके, थोड़ा सा दवा डाल करके 6 गोली बच्चे को 3 बार दीजिएगा। और बड़ों को डायरेक्ट दवा मुंह में डालिएगा। दवा का नाम है ब्रोनिया 30 पावर का। बड़ा 2 बूंद 3 बार लेना। न्यू केस में जैसे एक महीना के लगभग का है, तो यदि पुराना केस है तो 200 पावर का सप्ताह में 2 बार 4 बूंद लेना है। दूसरी दवा है एंटीम टाट। ये भी 30 पावर का है। न्यू केस में इसको बड़े आदमी को 2 बूंद 3 बार देते हैं हम, और बच्चे को ग्लूबुल्स में बना करके 6 गोली 3 बार देते हैं। और पुराना केस जब मिल जाता है तो पुराने केस को मैं 200 पावर का 4 दिन में 1 बार देते हैं। यह बहुत फ़ायदा है, देखा हुआ, आजमाया हुआ है। हमारे पास इस दवा से बहुत सा पेशेंट ठीक हुआ है। तीसरी दवा है बेलाडोना। जैसे खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है, नाक से पानी गिरने लगता है, सिर में दर्द आ जाता है, वैसी हालत में बेलाडोना 30 पावर का देना है। 2 बूंद 3 टाइम, और बच्चे को ग्लूबुल्स में 6 गोली 3 बार दीजिएगा। यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर करिएगा। विशेष अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।